चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे। वीडियो स्टार्ट हो गई। तो हेलो गाइस, कैसे आप लोग भाई? बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल डीटेक टेक्नोलॉजी में। आप वीडियो एडिटिंग करते हो, कहीं भी यूट्यूबर हो एंड देन कहीं भी कुछ भी वीडियो के लिए अपलोड करते हो, तो गाइस आपको कभी कभी फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने की जरूरत पड़ती होगी। अगर अपने वीडियो में लगाने की जरूरत होगी, जैसे कि हंसी के लिए कुछ इस प्रकार से, कुछ इस प्रकार से एंड देन गाइस कुछ इस प्रकार, जैसे कि देखो इस प्रकार से चूपू चूपू ऐसा मतलब हंसी वाला बजता रहता है। एंड देन बहुत सारे हैं, मतलब आपको दो ही तीन सुनाया है, तीन ही, लेकिन बहुत सारे जिन्हें बताते हैं कैसे आप ये डाउनलोड कर सकते हो। मतलब इन फनी साउंड इफेक्ट को, मतलब थोड़े थोड़े क्लिप जो कि होते हैं म्यूजिक का, एंड देन ये बिना कॉपीराइट के है। कोई दिक्कत आपको देने की जरूरत नहीं है कि आपको पैसा वगैरह कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, कॉपीराइट फ्री है। ठीक है, चलिए मेरे भी एक लिंक है, मतलब यूट्यूब पे ही है, मैं बता दूंगा आप डाउनलोड करना। चलिए बताते हैं कैसे आप डाउनलोड करोगे। सो गाइस दोस्तों, मैं पहुंच गया मोबाइल केस में। बताते हैं कैसे आप फनी साउंड इफेक्ट बिल्कुल आराम से डाउनलोड कर सकते हो। उसके लिए आपको प्ले स्टोर पे आना होगा। अब देखिए सही तरीका यही है, प्ले स्टोर पे आपको आना होगा। नो कॉपीराइट है, कोई टेंशन की बात नहीं, कॉपीराइट फ्री है, चाहे जितना आप यूज करो, कोई कॉपीराइट क्लेम स्ट्राइक वगैरह कुछ नहीं आएगा इस साउंड इफेक्ट से। ओके गाइस, जैसे कुछ आपको सुनाया भी। अब यहाँ पे आने के बाद एक चीज़ आपको सर्च करना होगा। यहाँ पे नेगेरिया देखो लिखा, नेगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट, कुछ इस प्रकार से होगा। इसको आप जैसे सर्च करोगे मेरे भाई, यहाँ पे नंबर 1 पे आ जाएगा यार। जैसे तो आपको 13 MB का है, एंड देन आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं फटाफट से इंस्टॉल देता हूँ, आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे गई तो ये हमारा ये फटाफट से डाउनलोड हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। तब तक के लिए वीडियो को आप लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। मैं आपके दोस्त की ही तरह हूँ, आप मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे ये हमारा डाउनलोड हो रहा है। अभी चलिए बताते हैं क्या क्या इसमें फीचर है, देन मजा बहुत आने वाला। रुको जरा, सबर करो। सो गाइस बहुत जल्दी हमारा ये जो कि इंस्टॉल हो गया। अब हम सिंपली ओपन करते हैं। जैसे हम ओपन करेंगे यहाँ पे क्या यार, हाँ तो यहाँ पे देखो तो बहुत सारे जो कि आपको देख सकते हो, बहुत सारे साउंड मिलेंगे। अब आप बोलोगे दिलीप भाई सुना के तो दिखाओ कैसा साउंड इफेक्ट आ रहा है, हमें पता तो चलेगा किस प्रकार से इसमें वॉइस है, किस प्रकार से आवाज़ है। तो देखिए गाइस, मैं आपको कुछ साउंड प्ले करके चलिए दिखा देता हूँ, ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा, 3-4 दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैं अपना माइक निकाल देता हूँ, फिर आपको सुनाता हूँ। ओके गाइस, मजा आया। तो गाइस यहाँ पे कुछ सुना, कुछ इस प्रकार से सॉन्ग थे, मतलब साउंड इफेक्ट थे। तो यहाँ पे बहुत सारे, जैसे कि आप देख सकते हो गाइस, यहीं से आप डाउनलोड कर सकते हो। सारे साउंड इफेक्ट आपको यहीं पे मिल जाएंगे। तो आप इसे डाउनलोड करिए, देखिए कैसा लगा साउंड इफेक्ट। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। सो गाइस देखा, कुछ इस प्रकार से आपने डाउनलोड करना है, अपने वीडियो में लगाना है। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना। बाय बाय।